हेलो फ्रेंड्स। तो हमारा पहला स्टेप तो है रूबिक क्यूब को सॉल्व करने के लिए, और सिर्फ इतना है कि हमें व्हाइट कलर का क्रॉस बनाना है, बस ये पहला स्टेप है। और फिर हम ये सेकंड लेयर सॉल्व करेंगे, जिसमें हम ये पूरा लेयर सॉल्व कर देंगे और ये पूरा वाइट साइड सॉल्व कर देंगे। फिर से सेकंड लेयर हमें ये सॉल्व करना है, फर्स्ट लेयर। फिर सेकंड लेयर हमें ये सॉल्व करनी है, जिसमें हम इधर भी पूरे पीसेस लगा देंगे। बस थर्ड लेयर सॉल्व करने के बाद हमारा पूरा रूबिक क्यूब सॉल्व हो जाएगा। तो रूबिक क्यूब सॉल्व करने के लिए कोई हमको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। कोई भी पर्सन इसे आसानी से सॉल्व कर सकता है। सिर्फ कुछ एल्गोरिदम्स लगा के हम रूबिक क्यूब आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो सिंपल हमारा पहला स्टेप जो है वो आज मैं आपको बताऊंगा, जो कि क्रॉस बनाना है। तो हमें इस कलर का क्रॉस बनाना है हुआ, तो उसके लिए हमें ये जो पीसेस है ये इधर लगाने होंगे कलर के साथ। जैसे ग्रीन के साथ ग्रीन लगा है पीस, तो हमें ऐसा नहीं करना है ब्लू के साथ रेड, ऐसा नहीं करना है। हमें रेड के साथ रेड ही लगाना है, और एक कलर सेम कलर को सेम कलर के साथ। तो मैं आपको थोड़ा बेसिक सा बता देता हूँ, जो हर क्यूबर को पता होना चाहिए। तो ये जो सेंटर पीस होगा उसे हम सेंटर पीस ही कहेंगे। और ये जो कॉर्नर में जो पार्ट्स है इन्हें हम कॉर्नर पीस बोलेंगे। और ये जो पीसेस दिख रहे हैं आपको जिसमें सिर्फ दो ही कलर है, उन्हें हम एजेस बोलेंगे। तो सिंपल स्टेप था। चलो हम ट्यूटोरियल पे शुरू करते हैं ट्यूटोरियल। तो हमें पहला स्टेप जो था वो क्रॉस बनाना है। तो क्रॉस बनाने के लिए हमें ऐसे सारे पीसेस क्रॉस के व्हाइट कलर के क्रॉस में ऐसे इनपुट करना होगा। तो हम इधर पीसेस देखेंगे। तो हम स्टार्ट करेंगे व्हाइट के साथ, क्योंकि व्हाइट को स्टार्ट करना इजी होता है बिगिनर्स के लिए। तो हमें येलो कलर को हमेशा टॉप पे रखना है और व्हाइट को बॉटम पे। तो व्हाइट बॉटम पे येलो टॉप पे, हम भी ऐसा ही करेंगे। येलो टॉप पे व्हाइट बॉटम पे। अब हम पीसेस ढूंढेंगे, तो हमें कौन कौन से पीसेस लगेंगे। हमें लगेगा ग्रीन के साथ ग्रीन और व्हाइट वाला एज पीस, और रेड के साथ रेड और व्हाइट पीस, और ब्लू के साथ ब्लू और व्हाइट पीस, और ऑरेंज के साथ ऑरेंज और व्हाइट पीस। तो हम वो कलर इसमें ढूंढेंगे अब। तो हमें पहला कलर मिल गया। तो एक कलर तो हमें बना हुआ मिला है, क्योंकि ग्रीन के साथ ग्रीन ये पहले से है। तो हमें ये जो पीस है ये ऑरेंज गलत जगह पे रखा है, तो हमें इसको रेड कलर के साथ लगाना होगा। तो हमें पहले इसको बाहर निकालना होगा बिना इसको छेड़े। तो अगर हम ऐसे करके इसको बाहर निकालेंगे तो ये बिगड़ रहा है, तो हमें इसको बिना बिगाड़े इसको बाहर निकालना है। तो सीधा हम इसको ऐसे निकाल के बाहर ऐसे इधर लगा दिया और हमने इसको डाउन कर दिया। तो ये सिंपल स्टेप हो गई। अब हमें दिख रहा है ऑरेंज और व्हाइट कलर का पीस जो इधर लगेगा। तो इसको भी हमें बिना इसको बिगाड़े बाहर निकालना होगा। तो इसको थोड़ा हार्ड हो सकता है। हार्ड क्या, आप 2-3 बार वीडियो देख के इसको आसानी से देख सकते हो कैसे हमने इसको बाहर निकाला। सिंपल हमने इसको आर यू आर प्राइम करके इसको हमने बाहर निकाल लिया। और सिंपल इसको यू करके एफ करके उसको इनपुट कर दिया। और हमारे पास ये जो पीस था वो व्हाइट और ब्लू, हमें इसको फिर से इसी मेथड की तरह जैसे हमने ऑरेंज को बाहर निकाला पीस, वैसे हमको इसको भी बाहर निकाल के इसके साथ इनपुट करना होगा। हम इसको इधर इनपुट ऐसे करेंगे, तो ये जो पीस है हमें इसको उल्टा करना होगा। तो ब्लू इधर आना चाहिए और व्हाइट की जगह पे ब्लू। तो हम इसको वैसे ही करेंगे आर प्राइम, और आर प्राइम के साथ में हम इसको आसानी से एफ प्राइम 2F प्राइम करके इनपुट कर सकते। तो ये था हमारा क्रॉस। अब ये भी नहीं समझ में आया तो हम इसको फिर से स्क्रैम्बल करके फिर से एक बार सॉल्व करके देखेंगे। बहुत आसान स्टेप है, कोई भी इसे कर सकता है आसानी से। तो ये रहा हमारा केस। अब हमको पीसेस ढूंढने होंगे इसमें। तो ये रहे ऐसे पीसेस हमें ढूंढने। तो हमें पहला पीस मिल गया व्हाइट बॉटम पे येलो टॉप पे। तो हमें पीस मिल गया, ये पीस भी मिल गया, ये भी मिल गया, और कहाँ छुपा है, ये रहा, ये मिल गया। तो ये आसान सा पीस है। हम इसको सीधा यू करके 2F प्राइम करके नीचे डाउन कर देंगे। और इसको हमें पहले बाहर निकालना होगा, हमें इसको ग्रीन के साथ जोड़ना होगा। तो हम इसको बाहर निकालेंगे ऐसे करके। अगर हम इसको ऐसे ही बाहर निकाल देंगे तो भी हम कर सकते हैं इसको सॉल्व। तो हमने क्या किया, ये ऐसा पीस था, हमने इसको किया F प्राइम करके, और फिर बाद में 2F प्राइम करके डाउन कर डाला। तो ये पीस हमें करना है ऑरेंज के साथ में। तो वही वाली स्टेप आर प्राइम, और फिर इसको F प्राइम करके डाउन कर दिया हमने।
और इसको करने के लिए हमें पहले इसको यू प्राइम करके आर प्राइम करके और फिर एफ प्राइम करके और फिर आर। तो ये हमारा क्रॉस हो चुका है। और अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा है ये आर प्राइम एफ प्राइम क्या है तो इसकी वीडियो भी आ जाएगी जल्दी, तो उसको देख के आप इसे आसानी से समझ सकते। और इसका सेकंड पार्ट में हम फर्स्ट लेयर और सेकंड लेयर सॉल्व करना सीखेंगे, जो कि बहुत आसान मेथड है। तो ये था पहला क्रॉस वाली मेथड। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारे और वीडियो चेक कर सकते हैं जो कि इसी तरह औसम है। तो दिस वाज क्यूब बार साइनिंग ऑफ टिल देन। Why you always in the mood? Walking around acting bright now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing.